السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. تلاوة. بسم الله الرحمن الرحيم. إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. نحمده ونصلي على رسوله الكريم، أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، سبحان الله وبحمده عدد خلقه ورضا نفسه وزنة عرشه ومداد كلماته، سبحان الله وبحمده سبحان الله العظيم. يا رب لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك وعظيم سلطانك. اور بے شک ہم ہدایت یافتہ نہ ہوتے اگر اللہ ہمیں ہدایت نہ دیتا. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، مفہوم حدیث ہے کہ وہ لوگ جو اللہ کے گھروں میں سے کسی گھر میں اکٹھے ہو کر اس کا ذکر کرتے ہیں، ان کا شمار اللہ اپنے پاس موجود فرشتوں میں کرتا ہے. ہم سب اپنی نیتوں کو دیکھیں کہ ہمارا یہاں جمع ہونا، سارے کاموں کو چھوڑ کے یہاں بیٹھنا، اس کے پیچھے ہماری نیت کیا ہے اور ہم کیا چاہتے ہیں، اور اس کے بعد یہ کہ ہم یہاں سے اٹھنے کے بعد ساتھ کیا لے کے جانا چاہتے ہیں. کیونکہ حدیث ہی ہمیں یہ بتاتی ہے کہ ایسی مجلسوں میں بیٹھنے والا کبھی محروم نہیں رہتا، یا تو وہ ایمان کے اضافے کے ساتھ جاتا ہے یا پھر ایمان کے گھاٹے کے ساتھ جاتا ہے. تو ہم اللہ سے دعا کرتے ہیں کہ اللہ ہمیں ان خوش نصیبوں میں شامل کرے جو اپنے ذکر کی مجلس سے برکت لے کر اٹھتے ہیں. تو شروع کرتے ہیں پہلا سپارہ، اور آج ہم شروع کریں گے سورۃ البقرہ کی آیت نمبر 110 سے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم. تلاوت. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ وَآتُوا الزَّكَاةَ وَمَا تُقَدِّمُوا لِأَنفُسِكُم مِّنْ خَيْرٍ تَجِدُوهُ عِندَ اللَّهِ إِنَّ اللَّهَ بِمَا تَعْمَلُونَ بَصِيرٌ. وقالوا لن يدخل الجنة إلا من كان هودا أو نصارى، تلك أمانيهم، قل هاتوا برهانكم إن كنتم صادقين. شروع کرتی ہوں اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان بار بار رحم فرمانے والا ہے. وَأَقِيمُ الصَّلَاةَ وَآتُ الزَّكَاةَ، نماز قائم کرو اور زکوٰۃ دو، تم اپنی عاقبت کے لیے جو بھلائی کما کر آگے بھیجو گے اللہ کے ہاں اسے موجود پاؤ گے. جو کچھ تم کرتے ہو وہ سب اللہ کی نظر میں ہے. ان کا کہنا ہے کہ کوئی شخص جنت میں نہ جائے گا جب تک وہ یہودی نہ ہو، یا عیسائیوں کے خیال کے مطابق وہ عیسائی نہ ہو. یہ ان کی تمنائیں ہیں، ان سے کہہ دو اپنی دلیل پیش کرو اگر تم اپنے دعوے میں سچے ہو. تو پچھلی آیت میں اللہ سبحانہ وتعالی ہمیں بتا رہے ہیں کہ کوئی بھی نیک عمل جو تم کرو گے وہ نماز اور زکوٰۃ کے بعد ہے. وَأَقِيمُوا الصَّلَاةَ
وَآتُ الزَّكَاةَ, سب سے پہلے کیا ہے نماز, اور اس کے بعد کیا ہے زکوٰۃ, اور اس کے بعد جو بھلائی کما کر تم آگے بھیجو گے اللہ کے ہاں اس کو موجود پاؤ گے. گویا نیک کاموں میں نماز کا نمبر سب سے اول ہے, اس کی فکر سب سے پہلے کرنی چاہیے. بعض اوقات لوگ چیریٹی کے بہت بڑے بڑے کام کرتے ہیں اور پھر ان کا یہ خیال ہوتا ہے کہ نماز پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے, یا حقوق اللہ جو ہیں وہ ادا نہ بھی کریں تو کیونکہ نیکی کے بڑے بڑے کام کر رہے ہیں اور لوگوں کے خیر البھلائی کے بڑے بڑے کام کر رہے ہیں. یہاں آیت ہمیں یہ بتا رہی ہے کہ نماز اور زکوٰۃ کے بعد جو بھی تم کوئی ظاہری باطنی اقوال یا اعمال کرو گے وہ تمہارے نام اعمال میں لکھے جائیں گے. یاد رکھیے مومن نیکیوں کا حریص ہوتا ہے, وہ نیکیوں میں اپنے سے آگے جانے والوں کو دیکھتا رہتا ہے, وہ مقابلہ کرتا ہے نیکیوں میں آگے بڑھنے کا, اور اللہ کی قرب اور محبت کی چاشنی کو پانے کا. یعنی اس کا ٹارگٹ لوگوں کو تو ویسے ہی خوش کرنا نہیں ہوتا, تو جو بھی وہ نیک عمل کرتا ہے وہ کس لیے کرتا ہے کہ اللہ کے ہاں بلند مرتبے ہوں اور اللہ اس سے خوش ہو جائے. اور جو شخص اس نیت کے ساتھ نیک عمل کرے گا وہ کبھی بھی نماز کو چھوڑ کے نہیں کرے گا. تو ہم سب کو اپنی نماز جو ہے, دیکھیے فائیو پلرز آف اسلام ہیں, یا جو چار ارکان ہیں نماز روزہ حج زکوٰۃ, ٹھیک ہے کلمے کے بعد. کسی نے میرے سے کچھ دن پہلے ایک بات پوچھی کہ روزوں کے حوالے سے, کہ ہم روزے کے لیے جب جاتے ہیں تو ہم سوچتے ہیں, اور خاص طور پر فی میلز میں رمضان المبارک میں ان کی پیریڈز کی وجہ سے جو روزے رہ جاتے ہیں تو ان کی کاؤنٹنگ کی طرف ہم جب جاتے ہیں تو بعض اوقات وہ بہت سارے ہمیں اکٹھے لگتے ہیں, بہت سارے اور وجوہات اور ریزنز کی وجہ سے تو ہم وہ پورے نہیں کر پاتے, تو ہمیں امید ہے کہ اللہ ہمیں معاف کر دے گا. تو میں نے یہ بولا کہ اللہ تعالیٰ تو معاف کریں گے یا نہیں کریں گے یہ کسی مخلوق کا اختیار نہیں کہ وہ اللہ کی چوائس پہ بات کرے, وہ رحمان تو ہے. لیکن ایک بات یاد رکھیے کہ کچھ امور وہ پلرز کی طرح ہیں, جیسے جس جگہ آپ بیٹھے ہیں اس کے کچھ پلرز ہیں, ٹھیک ہے, ونڈوز بھی ہیں, ڈورز بھی ہیں, اس میں دروازے بھی ہیں, کھڑکیاں بھی ہیں, ایسے ہیں نا, کرٹنز ہیں, کارپیٹس ہیں, پینٹ ہے, مختلف چیزیں ہیں جو ساری اس کے ماحول کو اچھا کیے ہوئے ہیں. لیکن اس کی بنیاد اور اس کی پلر کی جو حیثیت ہے وہ ان سب سے زیادہ ہے. تو نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ یہ کسی بھی عمارت میں جیسے پلرز ہوتے ہیں ویسے ہیں. تو اگر پینٹ وغیرہ خراب ہوا ہوا ہے یا کچھ اور کہیں سے دروازہ ٹوٹا ہوا ہے یا کہیں ونڈو میں کریک ہے تو بھی چلے گا, لیکن اگر پلر ہی ٹوٹ گیا تو چھت اوپر آ گرے گی, پھر وہ بلڈنگ کھڑی نہیں رہ سکتی. تو ہم ان چار چیزوں پہ بھی یعنی کبھی کمپرومائز نہیں کر سکتے, ان چار چیزوں پہ تو بالکل کمپرومائز نہیں کر سکتے. تو نماز, روزہ, حج, زکوٰۃ. نماز اور روزہ یہ وہ چیزیں ہیں جو آپ کو ہر حال میں کرنی ہیں. ہاں سفر میں یا کچھ اوپر نیچے حالات کی وجہ سے ہمیں سہولت دی گئی ہے, ہم قصر بھی کر سکتے ہیں, ہم کم بھی کرتے ہیں, ہم تاخیر اور تقدیم بھی کرتے ہیں, یعنی ظہر کے ساتھ عصر کو ملا کے پڑھ سکتے ہیں, عصر کے ساتھ ظہر کو ملا کے پڑھ سکتے ہیں, لیکن بہرحال پڑھنی ہے. اس کے بعد باقی ساری نیکیوں کی باری آتی ہے. سمجھ گئے ہیں بات کو؟ اگر کوئی یہ کہے کہ خیر ہے کمرہ میری, چھت میرے سر پہ تو آ کے نہیں گر رہی نا, گر جائے گی اگر آپ اس کی ایک بھی دیوار کو توڑ دیں گے, اس کے پلر کو توڑ دیں گے. اور اگر پینٹ باقی ساری چیزیں اندر بہت کچھ کمفرٹس اور فیسیلیٹیز بھی پڑی ہوئی ہوں لیکن پلرز آپ توڑ دیں تو کیا ہوگا؟ کیا ان باقی ساری چیزوں کا فائدہ ہوگا؟ نیک اعمال جتنے بھی ہیں وہ فرائض کے بعد ہیں, تو سب نیک اعمال میں اپنے فرائض کی سب سے زیادہ فکر کیجئے.
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة وما تقدموا لأنفسكم من خير تجدوه عند الله. इसी तरह एक हदीस में आता है कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, एक बंदा अपने रब के सबसे ज़्यादा करीब अपने फ़राइज की वजह से होता है। सबसे ज़्यादा करीब हम अपने रब से कैसे हो सकते हैं? अपने फ़र्ज अदा करके, लिख लें। उसके बाद नवाफिल काम आएंगे। अगर हम नवाफिल में बहुत तेज़ हैं और हमारे फ़र्ज पीछे हैं तो फिर हमें अपनी नीयतों का जायज़ा लेना चाहिए। हमें अपने आप पे काम करने की ज़रूरत है। ये अपनी तरफ से जो हम दीन के या शरीयत के उसूलों के बारे में इज्यूम कर लेते हैं या ख़ुद से गुमान करके चीज़ें सेट कर लेते हैं, इसी का ज़िक्र है। उनका कहना है कि कोई शख्स जन्नत में ना जाएगा जब तक कि वो यहूदी ना हो या ईसाइयों के ख्याल के मुताबिक ईसाई ना हो। ये उनकी अपनी बातें हैं, उनकी तमन्नाएं हैं। इनसे कहो अपनी दलील पेश करो अगर तुम अपने दावे में सच्चे हो। दरअसल ना तुम्हारी कोई खसूसियत है ना किसी और की। हक तो ये है कि जो भी अपनी हस्ती को अल्लाह की अतात में सौंप दे और अमलन में एक रविश पर चले, उसके लिए उसके रब के पास उसका अजर है। ऐसे लोगों के लिए किसी खौफ या रंज का मौका नहीं। असल बात क्या है कि जो भी अपनी, वो चाहे किसी भी कौम से, मुल्क से, गिरोह से, नस्ल से, जबान से, जात से ताल्लुक रखता हो, अगर वो अपने आप को अपने रब, अपने खालिक के सुपुर्द कर दे, अपने दिल को उसका मुती कर ले। क्योंकि अल्लाह तो ना कौम देखते हैं, ना माल देखते हैं, ना नस्ल देखते हैं, ना जात देखते हैं, ना स्टेटस देखते हैं। अल्लाह सुब्हान व तआला की नज़र कहाँ है? अल्लाह की नज़र कहाँ है? इंसानों के दिलों पर, उनके आमाल पर, इखलास नियत पर। इखलास और एहसान का पैगाम है इस आयत में। मन अस्लम वजहहु लिल्लाहि वहुवा मुहसिन। वहुवा मुहसिन, मुहसिन किसको कहते हैं? जो बराबरी के बदले में अमल ना करे। कल हमने वबिलवालिदैन एहसाना पे बात की थी ना, वो भी एहसान क्या था कि हम बराबरी का अमल ना करें। मोहसिन करता ही वो अमल है जो सामने वाला समटाइम डिजर्व नहीं करता। वो अल्लाह के लिए कर रहा है तो खूबसूरत बना कर ही करता है, मायारी और स्टेटस को देख के करता है कि मैं उसका स्टेटस इतना अच्छा रखूं, मैं कुरान पढ़ूं इतनी तवज्जो से पढ़ूं, मैं लिखूं इतने अच्छे से लिखूं। इसलिए नहीं कि किसी ने चेक करना, इसलिए नहीं कि होमवर्क करना है, इसलिए नहीं कि टेस्ट में पूरे मार्क्स आए, इसलिए नहीं कि मैं बहुत डिसिप्लिन फील हूं। वह हुआ मुहसिन। एहसान की जड़ में इखलास है। एहसान का बीज, उसका रूट इखलास है। इखलास कहते हैं उसमें किसी चीज की मिलावट नहीं। मुखलिस, खालिस, जैसे आपको उस कोई दूध अगर ला के दे और कहे इसमें कोई मिलावट नहीं है, ये बिल्कुल खालिस है, तो आप जब पियेंगे ना तो इस तरह से पियेंगे कि ये तो मेरी रगो पैक हो और मेरे खून को और मेरे जिस्म को बहुत एनर्जी देने वाला है। तो जब इंसान की नीयत में इखलास होता है और वो अपने अमल को सिर्फ अल्लाह के लिए खालिस करके कर रहा होता है, तो हो नहीं सकता कि उसके इखलाक और उसके आमाल और उसके किरदार के अंदर उसकी ताकत और उस अमल की मजबूती नुमाया ना हो जाए। वो उसको एनर्जी देता है। तो हर अमल की एनर्जी उसकी नियत है। हर अमल की एनर्जी क्या है? उसकी रूट्स, उसकी नियत। नियत और बीज जितना सेहतमंद होगा, उसका दरख्त, उसकी शाखें, उसका फल, उसका साया, उसकी खुशबू, उसका रंग उतना ही खूबसूरत होगा, उतनी खैर फैलेगी। मोहसिन वो होता है जो नेकियों में आगे बढ़ता जाता है, क्योंकि उसकी बुनियाद बड़ी मजबूत है। तो जिस जो बीज बड़ा मजबूत हो, बड़ा अच्छा हो, बड़ा सेहतमंद हो, उसको जरा सा माहौल और नरम मिट्टी मिलती है तो उसके अंदर से जो फिर फल फूल निकलते हैं, फिर कैसे तनावर दरख्त बनता है, फिर उस दरख्त पे और फल लगते हैं, फिर वो बीज बनते हैं, उनसे बीज निकलते हैं, फिर वो हवाएं उड़ा ले जाती हैं, हर तरफ उसकी खैर फैल जाती है।
और बड़ी खूबसूरत बात यह है, फलहु अजरुहु इंद रब्बी, अल्लाह के पास तो उनका अजर है ही, वला खौफुन अलैहिम वला हुम यहज़नून, उनके पास उनका उनका अजर उनके रब के पास है और ऐसे लोगों के लिए किसी खौफ और रंज का मकाम नहीं है। तो खौफ और गम दो बड़ी मुसीबतें, इनसे बचने के लिए इंसान अपनी नियतें अल्लाह के लिए खालिस कर ले। अगर हम दुनिया में भी चाहते हैं ना बेखौफ होके जिए, हम सेल्फ पिटी के शिकार ना हो, हमें किसी का डर ना हो, तो अपनी सारी नेकियां अपने आमाल अपनी मेहनतें सिर्फ अल्लाह के लिए कर लें, उसमें किसी और का हिस्सा ना रखें। हज़रत उमर फारूक रज़ी अल्लाह अपने लिए इखलास की दुआ मांगते हुए कहा करते थे कि अल्लाह तू मेरे आमाल को सिर्फ अपने लिए खालिस कर ले और इसमें और किसी का कोई हिस्सा ना रख। और यही आमाल की कबूलियत का बाइस भी है। होता क्या है कि जब हम इंसानों में से या अल्लाह के अलावा किसी भी और वजह से कोई काम करते हैं, यानी नियत में कोई और भी शामिल हो जाता है, तो हमें वो रिवार्ड नहीं मिलता, तो फिर हम गम का शिकार हो जाते हैं। ऐसा होता है ना, आपने बड़ी एफर्ट की मेहनत की, अब उसके रिटर्न में आपको वो नहीं नज़र आ रहा जो आपने सोचा हुआ था, तो दिल को रोग लग गया, गम लग गया। तो गम से निकलने रोगों से बचने का तरीका क्या अल्लाह ने सिखाया हमें, मोहसिन बन जाएं, अल्लाह के लिए करें। वकालत यहूद लैसत नसारा अला शय, यहूदी कहते हैं ईसाइयों के पास कुछ नहीं, ईसाई कहते हैं यहूदियों के पास कुछ नहीं, हालांकि दोनों ही किताब पढ़ते हैं, दोनों ही किताब पढ़ते हैं, और इसी किस्म के दावे उन लोगों ने भी किए जिनके पास किताब का इल्म नहीं है। ये इख्तलाफ में जिनमें ये इख्तलाफात जिनमें ये लोग मुब्तला हैं, इनका फैसला अल्लाह कयामत के रोज़ कर देगा। लोग एक दूसरे पे फतवेबाजी करते रहते हैं, एक दूसरे को गुमराह करार देते रहते हैं, इसका फैसला अल्लाह करेगा कौन नेकी के काम करके आया। इसलिए अल्लाह की किताब से हम नेकी का पता मालूम करें, इसके मुताबिक अमल करें, ना कि अपनी ख्वाहिशात अपने रस्म व रिवाज मुआशरे में फैली हुई बातें ख़ानदानी तौर तरीके, नहीं बल्कि नेकी की तारीफ नेकी की दलील नेकी की वजह नेकी का सही तरीका हमें कहाँ से मिलेगा, अपनी किताब से। यतलून अल किताब, इससे फ़ायदा उठाएं, इसको तजर्बा करें, इससे सीखें, इसके इल्म को फैलाएं, अपनी नस्लों को लोगों की गुलामी से निकालें, अपने मुआशरे में अपने रब की हुक्मरानी पैदा करें, और वो उसके कलाम को समझ के पढ़ने पढ़ाने से होगी। वमन अदलम मिम्मन मना मसाजिद अल्लाह अन युज़कर फीहा इस्मुहु वसअ फी खराबिहा, और उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह के माबदों में उसके नाम की याद से रोके और उनकी वीरानी के दर पे हो। ऐसे लोग इस काबिल हैं कि इन इबादत गाहों में कदम न रखें, अगर वहाँ जाएँ तो भी डरते हुए जाएँ, उनके लिए तो दुनिया में रुसवाई है और आखिरत में अजाब अजीम है। तो मोमिन को दुआ करनी चाहिए, अल्लाहुम्मा अहसिन आकिबतना फिल उमूर कुल्लिहा व अजिरना मिन खिज़्य दुनिया व अज़ाब अल आखिरा, ए अल्लाह तमाम मामलात में हमारा अंजाम अच्छा कर दे, हमें दुनिया की रुसवाई और आखिरत के अजाब से महफूज कर दे। तो अल्लाह की मस्जिदों में अल्लाह का नाम, ऐसे काम ना किए जाएं जिससे वो वीरान हो। हम जहाँ बैठे हैं ये किसका घर है, अल्लाह का घर है, ये किसी की जाती प्रॉपर्टी नहीं है, और जिसने मेहनत और एफर्ट करके अपना माल अपना खून पसीना अपनी मेहनत अपनी उम्र अपना वक्त अपनी सेहत लगा के जिसने भी इसको आबाद रखा, इसको अल्लाह की राह में दिया, अल्लाह उसके लिए बेहतरीन सदका जारिया बना दे। कितने लोग यहाँ बैठ के इससे फ़ायदा उठाते हैं और हदायत की राह पे चलते हैं, अपने गुनाहों पे आंसू बहाते हैं, सजदे करते हैं और अपने रब से ताल्लुक़ को मजबूत करते हैं। तो हमें यहाँ बैठ के क्या करना चाहिए, हम जो अमल करें अल्लाह के लिए करें, हम बाबरकत हों, हम यहाँ बरकतें लेकर आएँ और कोई ऐसे काम ना करें जिनसे नहूसत फैले। हमारी अल्लाह के जिक्र के नाम पर बनी हुई मजलिसें शानदार हों, फरिश्तों की आमाजगाह हों, सकीनतें उतारने वाली हों,
हमारी नीयतें, हमारे अखलास, हमारे अमल, हमारे तौर तरीके इस जगह को आबाद करने वाले हों कि अल्लाह के घर में ऐसे काम ना किए जाएं जिससे वो वैरान हो। कौन कौन से कामों से वैरान हो जाते हैं बताइए, कौन से काम वैरानी लाने वाले हैं, कोई बताए? फसाद, लड़ाई, शाबाश, झगड़े, इख्तलाफात, एक दूसरे को नीचा दिखाना, फजूल बातें करना, ऐसे काम करना कि जिससे लोग बददिल होके आना छोड़ दें, ऐसे अमल करना या इखलाक और आमाल में ऐसे मजाहरे पेश किए जाना कि कोई आए तो वो देखे अच्छा ऐसे होते हैं पढ़े हुए। तो हम जिम्मेदार हैं कि जब हमारा ताल्लुक अल्लाह की किताब से जुड़ जाए तो हम अपने आप को देखें कि हम किस तरह की तस्वीर पेश कर रहे हैं। हम लोगों को अल्लाह के करीब करने वालों में से, उसके घरों को आबाद करने वालों में से, या उससे दूर करने वालों में से? अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं उस शख्स से बढ़कर जालिम कौन होगा जो अल्लाह की माबदों में, उसके उसके नाम पे बनी हुई जगहों में उसके नाम की याद से रोके और उसकी वीरानी के दर पे हो। बाज़ औक़ात ऐसा नहीं होता कि हम डायरेक्ट रोक रहे हो, हम मुंह से कहें कि ना आओ, लेकिन हम ऐसे तौर तरीके अपना सकते हैं या अपना रहे होते हैं शऊरी या लाशऊरी तौर पर कि लोगों के लिए अच्छी मिसाल नहीं बन रहे होते। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं लहुम फिद दुनिया खिज़्युन व लहुम फिल आखिरति अज़ाबुन अज़ीम, उनके लिए तो दुनिया में रुसवाई है और आखिरत में अज़ाब अज़ीम है। वलिल्लाहिल मशरिक़ु वल मग़रिब, मशरिक़ और मग़रिब सब अल्लाह के हैं, जिस तरफ भी तुम रुख करोगे उसी तरफ अल्लाह का रुख है। अल्लाह बड़ी वसअत वाला, सब कुछ जानने वाला है। इनका कौल है कि अल्लाह ने किसी को बेटा बनाया है, अल्लाह पाक है इन बातों से। असल हकीकत यह है कि ज़मीनों और आसमानों की तमाम मौजूदात उसकी मिल्कियत हैं, सब के सब उसी के मुती फरमा बरदार हैं। हर चीज़ अल्लाह का हुक्म मानती है, आपके पहाड़, आपके आसमान, आपका आपकी ज़मीन, आपका सूरज, आपकी चाँद। कल ज़मीन ने अल्लाह का एक हुक्म माना था, कौन सा? लरस गई ना, तो उस वक्त सबको एकदम क्या याद आया कि हाँ अल्लाह की है और अल्लाह ही बड़ा है। तो अल्लाह की है हर चीज़, उसकी मलकियत है, उसकी बात मानती है हम माने या ना माने। अल्लाह ने इंसान को ना मुख्तारे कुल बनाया है ना मजबूरे महज बनाया है, इसीलिए तो उसके लिए जन्नत है। ये सब कुछ तो ख़त्म हो जाएगा कयामत के दिन, आसमान ज़मीन ये सब कुछ ख़त्म, इनकी ड्यूटी टाइम बस ख़त्म, इनके अंदर तो सब कुछ इंस्टॉल्ड है, ये अल्लाह के मुती फरमा बरदार है। इंसानों के अंदर अल्लाह ने इख्तियार की जो थोड़ी सी शिक रखी है मोहलत अमल के अंदर, ताकि वो अपने दिल की खुशी से अपने नफ्स को इलाह ना बनाए और अल्लाह की रजा को सामने रखते हुए वो अमल करे कि अल्लाह उसके अजर में उसको अपना कुर्ब, अपनी मोहब्बत और जन्नत में दाखिल कर दे, वो अल्लाह की पसंद के फैसले ले ज़िंदगी में, क्योंकि सब कुछ अल्लाह का है। अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं कुल्लुल्लहु क़ानितून, सब उसी के फरमा बरदार हैं, सब कायनात में जो कुछ भी है वो सब अल्लाह का फरमा बरदार है। बदीउस समावाती वल अर्ज़, वो आसमानों और ज़मीन का मौजिद है, ज़मीन व आसमान का मौजिद है, जिस बात का वो फैसला करता है उसके लिए बस ये हुक्म देता है कि हो जा और वो हो जाती है। नादान कहते हैं अल्लाह खुद हमसे बात क्यों नहीं करता या कोई निशानी हमारे पास क्यों नहीं आती, ऐसी ही बातें इनसे पहले लोग भी किया करते थे। इन सब अगले पिछले गुमराहों की ज़हनियतें एक जैसी हैं, यानी हर दौर के जो ना मानने वाले लोग थे उनके माइंडसेट आपस में एक जैसे हो गए, एक जैसी बातें करते हैं वो। यकीन लाने वालों के लिए तो हम निशानियां साफ साफ नुमाया कर चुके हैं, इनसे बढ़कर और निशानी क्या होगी। इन्ना अरसलना का बिल हक की बशीरा व नदीरा, कि हमने तुमको इल्म हक के साथ खुशखबरी देने वाला, डराने वाला बनाकर भेजा। अब जो लोग जहन्नुम से रिश्ता जोड़ चुके हैं उनकी तरफ से तुम जिम्मेदार और जवाबदेह नहीं हो, ये तुम अपने हिस्से का काम अच्छे से कर रहे हो, बता रहे हो, अलार्म कर रहे हो। वलन तरदा अंकल यहूद वलन नसारा, यहूदी और ईसाई तुमसे हरगिज़ राज़ी ना होंगे जब तक तुम उनके तरीके पर चलने ना लगो। साफ कह दो रास्ता बस वही है जो अल्लाह ने बताया, वरना अगर उस इल्म के बाद जो तुम्हारे पास आ चुका है तुमने उनकी ख्वाहिशात की पैरवी की तो अल्लाह की पकड़ से बचाने वाला कोई दोस्त और मददगार तुम्हारे लिए नहीं है। ये दरअसल दो फ़िरका वाराना नाम है, कौन कौन से? यहूद और नसारा, और हर फ़िरका अपनी तरफ बुलाता है।
यहाँ पे भी आपको बहुत सारे, अपनी सोसाइटी में भी बहुत सारे नाम मिलते हैं, मिलते हैं ना। हमें क्या करना चाहिए, किताब जो अल्लाह ने हमें दे दी, जिसके बारे में हमें पता है कि उसमें रहनुमाई है, सीधा सीधा उस पर अमल करना चाहिए, और उसकी तशरीह में जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किया और समझाया, और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जो डायरेक्ट स्टूडेंट्स थे, आपके सहाबाए कराम जो आपके साथ उठते बैठते सोते जागते खाते पीते आपके इर्द गिर्द रहते थे, उन्होंने जिस पर जिस तरह उस पर अमल करके दिखाया, वो अमल हमारे लिए काफ़ी है। तो किताब और सुन्नत, तो अल्लाह ताला की किताब और सुन्नत ही असल हदायत है। तो क्या करना चाहिए, जब किताब और सुन्नत का कोई अमल सामने आ जाए तो अपनी ख्वाहिश नफ्स की पैरवी नहीं करनी चाहिए, फिर अपनी मर्जी की बात नहीं करनी चाहिए, फिर उसी को सलूशन बनाना चाहिए, फिर ये नहीं सोचना चाहिए कि किसी तरह से हमें हमारी मर्जी का कोई जवाब मिल जाए। हमें याद रखना चाहिए कि ख्वाहिश नफ्स शैतानी चाल है, ये बेहतरीन उसका एक फंदा है, वो इंसान के दिल को वसवसों के साथ बेयकीन कर देता है, फिर उसके अंदर अमल की ताकत नहीं रहती, वैसी वो स्टैंड नहीं ले सकता फिर अपने कामों में इस्तकामत को लेके। अच्छा, नफ्स के ख्वाहिश नफ्स की निशानियाँ क्या हैं, अलामात क्या हैं, कैसे पता चलेगा, क्योंकि यहाँ अल्लाह सुब्हानहु व तआला फरमाते हैं वला इन इत्तबअ्त अहवाअहुम बादल्लज़ी जाअका मिनल इल्म, अगर उस इल्म के बाद जो तुम्हारे पास अल्लाह ने की तरफ से आ चुका है तुमने उनकी ख्वाहिशात की पैरवी की, तो ख्वाहिशात नफ्स के फंदों में फंसने की क्या अलामात होंगी, क्या सिम्टम्स होंगे कि हमें पता चल जाए कि ये तो जाल है, इससे बचना है। सबसे पहले याद रखिए, ऐसा शख्स नेमतों पर मगरूर होता है, चाहे उसके पास कोई भी नेमत हो, माल हो, इल्म हो, दौलत हो, हुस्न हो, वो उसको लेके क्या हो जाता है, तकब्बुर में आ जाता है। और जब तकब्बुर में आता है इंसान तो सबसे पहले क्या करता है, वो उस चीज़ में सांप बन के उस पर बैठ जाता है, उस नेमत पे किसी से शेयर नहीं करता। अल्लाह ने माल दिया तो उस पर अथॉरिटी है, अल्लाह ने इल्म दिया तो अब जितना अच्छा मैं हूँ या मेरे पास जो ये स्किल है वो किसी और के पास ना जाए, मेरी रिप्लेसमेंट ना हो। क्यों? क्योंकि नफ्स ये चाहता है कि बस मैं ही मैं हूँ, तो कोई और मेरे बराबर या मेरे सामने खड़ा ना हो सके। तो सबसे पहली अलामत वो क्या है बताइए, तकब्बर, तकब्बुर, सब बोलिए। दूसरी, अल्लाह के दिए पे फख्र करता, फख्र जितलाता फिरता, अल्लाह के बंदों पर तकब्बुर को जाहिर करता, यानी गमतुन्नास व बतरुल हक, गमतुन्नास लोगों को हकीर समझना, मेरे टैलेंट की वजह से मुझे मिला है, मेरे टैलेंट की वजह से, मेरी मेहनत की वजह से, और क्योंकि मैं डिजर्व करता था तो मेरे पास है, और कोई तो डिजर्व भी नहीं करता। क्या हम डिजर्व करते हैं जो कुछ हमारे पास है? नहीं करते। किसी और को भी अल्लाह अगर ऐसे माहौल में, ऐसी फैसिलिटीज में भेज देता तो वो भी हमसे बड़े कारनामे कर देता। हमारा क्या कमाल है, ये सारी प्लानिंग किसकी है, सारी फैसिलिटीज किसने दी, सारे मौके किसने दिए हमें, अल्लाह ने। और ये मौके इनाम नहीं है, ये आजमाइश है, इनके बारे में सवाल होगा कि इनको कैसे यूटिलाइज किया था, उनसे क्या फायदा उठाया, फायदा उठा के इंसानियत की क्या खिदमत की, अल्लाह ताला पूछेंगे, क्योंकि कुछ को अल्लाह ने नहीं दिया, उनको ना देना उनके लिए आजमाइश है, तो जिनको दिया उनकी क्या आजमाइश है, उनकी यह आजमाइश है कि अब उन्होंने उसको लेके क्या किया। तो ख्वाहिश नफ्स से बचने का तरीका क्या है, कि इंसान अपनी जात की बात को मानना छोड़ दे। जब कोई कहे कि आपने यूं नहीं यूं करना था तो एक मतलब रुक के सोचे कि हो सकता है उसने सही कहा, और इस ख्याल के तहत हर वक्त अपने आप को न देखे कि मैं जो हूं परफेक्ट हूं, मुझे इस्लाह की जरूरत नहीं है।
ये सबसे बड़ी नेमत है किसी भी इंसान के पास कि उसको अपनी कमियां कोताहियां नजर आएं। ये तरक्की करने वाले इंसान की अलामत है कि ऐसा इंसान आगे बढ़ रहा होगा अखलाक में, किरदार में, इल्म में, तालीम में, इवन माल में, क्योंकि वो फीडबैक ले रहा है, हेल्दी क्रिटिसिज्म को बर्दाश्त कर रहा है, उसको यूज कर रहा है, तो वो अपने आप को ठीक करता जाएगा डे बाय डे। और जो बेवकूफ़ है, जो मुतकब्बिर है, वो बहस में पड़ जाएगा, लड़ाई बना लेगा, सामने वाले को खुद से दूर कर देगा, उसे इनसिक्योर करेगा और तनहा रह जाएगा, उसके इर्द गिर्द से मुखलिस लोग छट जाएंगे। और जो चापलूस लोग होंगे वो इसके उसके साथ उसके इर्द गिर्द जमा हो जाएंगे उस वक्त तक जब तक उनको उस शख्स से कोई फायदा पहुंच रहा है। तो ख्वाहिश नफ्स अपनी जात में आई मी यस आई एम कभी भी इसका शिकार ना हो, ना दीन के हवाले से ना ही दुनिया के हवाले से, क्योंकि ये बहुत बड़ी बात है। मालक मिन अल्लाह मिन वली वला नसीर, तो अल्लाह की पकड़ से बचाने वाला कोई दोस्त और मददगार तुम्हारे लिए नहीं है, क्योंकि अल्लाह को ये करेक्टर पसंद नहीं। अल्लाह अकबर, सबसे बड़ा नाम किसका है, सबकी सबसे बड़ी शान किसकी है, सबसे बड़ी इज्जत किसकी है, सबसे बड़ा मकाम किसका है, बादशाही किसकी है, हुक्मरानी किसकी है, मलकियत किसकी है, बाकी सब फकीर हैं, मोहताज हैं, कमज़ोर हैं, भूल जाने वाले हैं, थक जाने वाले हैं, हमें नींद आती है, हम थक जाते हैं, हम कमज़ोर हैं, हम परेशान हो जाते हैं, बाकी ज़ात अल्लाह की। तो कुरान या अल्लाह का कलाम या रब के तारुफ की सबसे बड़ी खुशी, सकून, सहूलत, आसानी जो मिलनी चाहिए हमें वो है आजिज़ी, अपने आप की पहचान, अपने आप को रब की नज़र से देखना, पुरसकून रहना। हम हैं ही आदम की औलाद तो हमने अकड़ना ही नहीं है, हमने अपनी बात ही नहीं माननी, हमने किसकी बात माननी है, जो कुरान में आ गया ठीक है। फिर अल्लाह सुब्हानहु तआला फरमाते हैं अल्लज़ीन आतैनाहुमुल किताबा यतलूनहु हक्क तिलावती, जिन लोगों को हमने किताब दी है वो उसे उस तरह पढ़ते हैं जैसा कि पढ़ने का हक है, वो इस कुरान पर सच्चे दिल से ईमान लाते हैं। हक क्या है इसका, हम उस पर तफसीली बात कर चुके हैं कि सिर्फ तजवीद और बेहतरीन मखारिज से पढ़ना काफ़ी नहीं, समझ के पढ़ना, इस्लाह की नीयत से पढ़ना, पढ़ के अमल करना, उसको अपने लिए खुशी और सुकून बनाना, उसको अपने अखलाक और किरदार में लेके आना, ये उसका हक है। उसके हलाल को हलाल करना, उसके हराम को हराम समझना, मुतशाबिहात पर ईमान लाना और उसके मुहकामात पर अमल करना, उसको मजबूती से थाम लेना। अल्लाह सुब्हानहु तआला फरमाते हैं उलाइका युमिनूना भी, यही लोग हैं जो इस कुरान पर सच्चे दिल से ईमान लाते हैं, और जो इसके साथ कुफ्र कर भी अख्तियार कर इनकार कर दे वही असल में नुकसान उठाने वाले हैं। या बनी इसराइल अज़कुरु निअमती अल्लती, ऐ बनी इसराइल याद करो मेरी वो नेमत जिससे मैंने तुम्हें नवाजा था, और ये कि मैंने तुम्हें दुनिया की तमाम कौमों पर फजीलत दी थी, और डरो उस दिन से जब कोई किसी के ज़रा काम न आएगा, ना किसी से फ़िदिया कबूल किया जाएगा, ना कोई सिफारिशी आदमी को फ़ायदा देगी, ना मुजरिमों को कहीं से कोई मदद पहुंच सकेगी। व इज़ इब्तला इब्राहीम रब्बहु बिकलिमातिन फअतम्महुन, याद करो कि जब इब्राहिम अलैहिस्सलाम को उसके रब ने चंद बातों में आजमाया और वो उन सब में पूरा उतर गया, तो उसने कहा मैं तुझे सब लोगों का पेशवा बनाने वाला हूँ। इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने अर्ज़ किया और क्या मेरी औलाद से भी यही वादा है। सुभान अल्लाह, उसने जवाब दिया मेरा वादा जालिमों से मुतालिक नहीं है। तो जो इम्तिहान में पास होगा वही लीडर बनाए जाने के लायक है। इब्तला, हज़रत इब्राहिम को भी आजमाया गया, हज़रत इब्राहिम को जिनका टाइटल है इब्राहिम अल्लज़ी वफ़ा, वफ़ादार इब्राहिम, सुभान अल्लाह बहुत बड़ा टाइटल है, कोई इंसान भी किसी को नहीं देता।
तो अल्लाह सुबहाना ताला ने हज़रत इब्राहिम को ये टाइटल दिया कि इब्राहिम वो जिसने अपना वादा सच कर दिखाया, मगर उसको आजमाया, उनको भी कलिमात से आजमाया गया, लेकिन वो उनमें पूरे उतरे, उस आजमाइश में पूरे उतरे। इंशाल्लाह हम इनकी लाइफ हिस्ट्री पे बात करेंगे जब इनका पूरा वाक़या आएगा। यहाँ सीखने की बात यह है कि उन्होंने जब दुआ मांगी, जब उनको बताया गया कि सब लोगों का पेशवा बनाने वाला हूँ मैं, ये बिल्कुल ऐसे जैसे माँ अपने उस बच्चे को घर की चाबियाँ देती है, या कोई जिम्मेदारी देती है, या कोई पैसे देती है, जिसके बारे में उसको ये ख्याल होता है कि बाकी सारे बहन भाई का ख्याल करेगा, ये पहले उनको खिलाएगा फिर खुद खाएगा, सोने से पहले दरवाजे खिड़कियाँ बंद करेगा, खुद थकेगा लेकिन सबको कम्फर्टेबल रखेगा। हाँ, और जब अल्लाह सुबहाना ताला ने उनको इमाम, पेशवा, प्रेसिडेंट बनाने की बात की, लोगों का पेशवा बनाना, किसको कहते हैं, लीडर, तो उन्होंने क्या सोचा, वो मिन ज़ुर्रियती और मेरी औलाद में से। हमें भी अपनी औलादों की कामयाबियों की फिक्र होती है, लेकिन क्या वो अल्लाह की नज़र में क्या लीडरशिप रोल पे हैं? हमें ये भी सोचना चाहिए हमारी अगली नस्लें अल्लाह की नज़र में क्या हैं। सिर्फ दुनिया की फिक्र नहीं करनी चाहिए, यानी हमारी असल मोहब्बत अपनी अगली नस्लों से ये है कि हम उनकी इस फानी ज़िंदगी के लिए जो एफर्ट करें, उससे बढ़कर हम उनकी उखरवी ज़िंदगी के लिए एफर्ट करें। तो इन्होंने क्या पूछा, मेरी औलाद से भी यही वादा है? अल्लाह सुब्हानहु तआला ने क्या कहा, मेरा वादा ज़ालिमों के मुतालिक नहीं है। हाँ, जो हक अदा करेगा, ठीक है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम किसकी औलाद से हैं? हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम की नस्ल से हैं, और बाकी भी बहुत सारी नस्ल से आए होंगे लोग, लेकिन जो दिल का सबसे ज़्यादा सच्चा था उसको अल्लाह ने इमाम बनाया। और ये कि हम इस घर यानी काबे को लोगों के लिए मरकज़ और अमन की जगह करार दिया था हमने, और लोगों को हुक्म दिया था कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम जहाँ इबादत के लिए खड़ा होता है, इस मकाम को मुस्तकिल जाए नमाज बना लो, और इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम को ताकीद की थी कि मेरे इस घर को तवाफ़ और एतकाफ़ और रुकू और सजदा करने वालों के लिए पाक रखो। और ये कि इब्राहिम अलैहिस्सलाम ने दुआ की, रब्बि जअल हाज़ा बलदन आमिनन वरज़ुक अहलहू मिनस्समरात, ऐ मेरे रब, इस शहर को अमन का शहर बना दे, इसके बाशिंदों में से जो अल्लाह और आखरत को माने उन्हें हर किस्म के फलों का रिज्क दे। जवाब में उसके रब ने फरमाया, जो न मानेगा दुनिया की चंद रोज़ा ज़िंदगी का सामान तो मैं उसी को भी दूंगा, मगर आखिरकार उसे अजाब जहन्नम की तरफ घसीटूंगा, और वह बदतरीन ठिकाना है। बहुत ही खौफनाक बात है। दुनिया में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने हमारी तकदीर में जो खाना पीना पहनना ओढ़ना और जो सहूलियात लिख दी हैं वो अल्लाह हमें देगा। वो नाफरमानों को भी मिलेंगी, वो फरमा बरदारों को भी मिलेंगी। वो दुनिया के लिए एफर्ट ना भी करेंगे तो रिस्क उनको आएगा, जो उनके नसीब में लिखा है वो खा के ही जाएंगे, लेकिन दीन का रिस्क, अल्लाह के कुर्ब और मोहब्बत का रिस्क मांगे बगैर नहीं मिलता, मेहनत के बगैर नहीं मिलता। ये हमारा नसीब नहीं है, ये अल्लाह की तौफीक है, उसका चुनाव है, और ये दिल की सफाई और इखलास की बुनियाद पर किया जाता है। हदायत हमें कोशिश के साथ मिलती है। और याद करो, इब्राहिम अलैहिस्सलाम और इस्माइल अलैहिस्सलाम जब इस घर की दीवारें उठा रहे थे तो दुआ करते जाते थे, क्या दुआ करते थे, जरा सब मिलके पढ़िए, चलिए पढ़ ही रहे हैं, दोबारा पढ़िए, हमारे रब हमसे ये खिदमत कबूल फरमा ले, तू सब की सुनने वाला सब को जानने वाला है। अल्लाह का घर बना रहे हैं और कबूलियत की दुआएं मांग रहे हैं कि अल्लाह तू कबूल कर लेना। तो एक मोमिन बड़े से बड़े अमल करने के बाद भी उसकी कबूलियत के लिए डरता रहता है, दुआएं करता रहता है, खौफजदा रहता है। वो कभी भी किसी भी मकाम पर यह पहुँच के खुद को पहुँची हुई हस्ती नहीं समझता कि मैं कोई बहुत बड़ी चीज़ हूँ, बल्कि वो अल्लाह से मांगता है, अल्लाह बस तू कबूल कर लेना। और ये बहुत बड़ी बात है, इब्राहिम और इस्माइल अलैहिस्सलाम की आजिज़ी की बहुत बड़ी दलील भी है ये आयत, कि कितने आजिज़ और मुनकसिरुल मिजाज थे।
ये बिल्कुल ऐसा जिस दरख्त पे जितने फल लगे होते हैं वो उतना ही झुका होता है। हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम का जो मकाम है, जो मर्तबा है, जो अल्लाह की उनसे मोहब्बत है, वो कैसी वाज़े है कुरान में, लेकिन उसके साथ ही उनकी कैसी क्वालिटी है, वो कितने हम्बल हैं, कैसे अपने रब से दुआएं मांग रहे हैं। तो हमें भी क्या करना चाहिए, बड़े से बड़े काम करके भी आजिज़ रहना चाहिए, तकब्बुर से दूर रहना चाहिए, मान लेना चाहिए, और अपने आप को इंसान होने के नाते कभी भी परफेक्ट नहीं समझना चाहिए, और बंदों के आगे और रब के आगे झुक के रहना चाहिए। रब्बना وَبَعَثَ فِيهِمْ رَسُولًا مِنْهُمْ يَتْلُو عَلَيْهِمْ آيَاتِكَ وَيُعَلِّمُهُمُ الْكِتَابَ وَالْحِكْمَةَ وَيُزَكِّيهِمْ اے رب، اے ہمارے رب، ان لوگوں میں خود انہی کی قوم سے ایک رسول اٹھا جو انہیں تیری آیات سنائے، ان کو کتاب اور حکمت کی تعلیم دے، ان کی زندگیاں سنوار دے، تو بڑا ہی مقتدر اور حکیم ہے۔ مسجد بنانا کوئی بڑا کام نہیں، اس کو آباد کرنے کی کوشش اور دعا، اور خود بھی وہاں عبادت کرنا، دعائیں مانگنا، اور خصوصاً انہوں نے کون سی دعا کی، استغفار کی، انت التواب الرحیم، تو ہمیں بخش دینا، اور پھر صرف اپنے لیے ہی نہیں، اپنی قوم، اپنی پوری قوم، اپنی اولاد، اپنی نسل کو یاد رکھا۔ اپنے لیے صرف دعا نہیں کی، اپنی نسلوں کے لیے دعا کر رہے ہیں، ایک ایسا رسول بھیج جو ان کو کتاب کی تعلیم دے۔ اصل چیز یہ ہے کہ مخلوق کی خدمت صرف در و دیوار بنانے اٹھا دینے سے نہیں ہوتی، ٹیم چاہیے، لوگ چاہیے جو خدمت کرنے والے ہوں۔ مسجد تو بن گئی، پھر لوگ مانگے اللہ سے، اللہ جو اس میں پڑھیں، پڑھائیں، اپنی زندگیاں وقف کریں، ایک رسول بھیج۔ اور پھر ہم جب اپنی اولادوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں تو کیسی دعائیں کرتے ہیں، اللہ ان کا کاروبار اچھا ہو جائے، ان کو اچھی ڈگری مل جائے، ان کو اولاد دے دے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بچوں کی شادی ہوتی ہے، ادھر جیسا آپ کو دعائیں ریکویسٹ کرنا شروع کر دیں، دعائیں کریں، ہم ان کی زندگی کی بہاریں دیکھ لیں، اللہ ان کو رونق لگائے، پھلیں پھولیں۔ انبیاء اپنی اولادوں کے لیے کیا سوچا کرتے تھے، یہ بھی اچھی دعائیں مانگنی چاہیے، ربنا آتنا فی الدنیا حسنا وفی الآخرۃ حسنا، اللہ دنیا میں بھی اچھائی دے، عافیت دے، آزمائشوں سے بچا، آسانیاں دے، ہم کمزور ہیں۔ لیکن اس کے ساتھ ساتھ سب سے بڑی اور اہم دعا کیا ہے کہ ان کی آخرت، ان کی اخروی زندگی، اس کے لیے عمل میں بھی آپ کے تڑپ ہو، اس کے لیے دعاؤں میں بھی تڑپ ہو، اس کے لیے آپ کو اپنی زندگی ڈیزائن کرنی پڑے گی ایسی کہ بچوں کو آپ اس ڈگر پہ رکھیں، کیونکہ جس ڈگر پہ ماں ہے اسی ڈگر پہ اس کی اولاد ہے۔ یہ بہت بڑی حقیقت ہے۔ اپنے آپ سے سوال کریں، میں نے جتنا اپنے بچوں کی دنیاوی زندگی پہ خرچ کیا، کیا میں نے ان کی دینی زندگی پہ بھی اتنا خرچ کیا، اس کی بھی اتنی ہی فکر کی؟ ہمیں اپنے آپ کے ساتھ کھرا ہونا چاہیے، سیدھا ہونا چاہیے۔ ہم بڑوں نے یہ کل ہم سے پوچھیں گے، آپ نے ہمارے ساتھ کیا کیا؟ کیونکہ محبت جو ہے وہ ایسی چیز نہیں ہے جو ٹیمپریری ریزلٹس لائے، وہ آگے تک سوچتی ہے۔ تو حضرت ابراہیم کی اس دعا میں بھی بہت کچھ سیکھنے کا ہے ہم سب استادوں کے لیے اور اپنے والدین کے لیے۔ استادوں کو بھی اپنے شاگردوں کے لیے دعائیں کرنی چاہیے، جلدی فیڈ اپ نہیں ہونا چاہیے، پریشان نہیں ہو جانا چاہیے، ان کی آخرت کے لیے دعا کرنی چاہیے کہ اللہ ان کے دل تیرے ہاتھ میں۔ میں اپنے بچوں کے لیے دعا کرتی ہوتی ہوں کہ اللہ تعالیٰ، یہ بچے تو میرے ہیں لیکن یہ بندے تیرے ہیں، میرے ہاتھ میں کچھ نہیں ہے، ان کے دل تیرے ہاتھ میں ہے، تو ہی ان کو سیدھا رکھ، میں بڑی کمزور ہوں، اور ہم سب کمزور ہیں۔ تو ہم سب کو یہ دعا کرنی چاہیے۔
وَمَنْ يَرْغَبُ عَنْ مِلَّةِ إِبْرَاهِيمَ اب کون ہے جو ابراہیم علیہ السلام کے طریقے سے نفرت کرے, جس نے خود اپنے آپ کو حماقت و جہالت میں مبتلا کر لیا ہو, اس کے سوا کون یہ حرکت کر سکتا ہے؟ ابراہیم علیہ السلام تو وہ شخص ہے جس کو ہم نے دنیا میں اپنے کام کے لیے چن لیا تھا, آخرت میں ان کا شمار صالحین میں سے ہوگا. اذ قال له ربه اسلم اس کا حال یہ تھا کہ جب اس کے رب نے اس سے کہا ابراہیم مسلم ہو جا, مطیع فرما بردار ہو جا, تو اس نے فوراً کہا میں مالک کائنات کا مطیع فرما بردار ہوں, سر تسلیم خم کر دیا, مسلم ہو گیا. اسی طریقے پر چلنے کی ہدایت اس نے اپنی اولاد کو بھی کی تھی. تو ہم اپنی اولاد کو کس کس چیز کی ہدایت کرتے ہیں؟ اسی کی وصیت یعقوب علیہ السلام اپنی اولاد کو کر کے گئے. اس نے کہا تھا, بڑی خوبصورت بات ہے, ان اللہ اصطفى لكم الدین یا بنی, اے میرے بچوں اللہ نے تمہارے لیے یہی دین پسند کیا ہے, لہٰذا مرتے دم تک مسلم ہی رہنا. تو اپنے بچوں کے لیے مانگی گئی دعاؤں میں سے سب سے اہم دعا اللہ ان کا خاتمہ ایمان پہ کرنا, بچوں کے لیے بھی دعا کرنی چاہیے اللہ ان کا خاتمہ ایمان پہ. ہم ان کے خاتمے کو سوچنے سے بھی شاید ڈرتے ہیں, بڑا مشکل لگتا ہے ہمیں, حالانکہ ہمیں یہ سوچنا چاہیے کہ پتہ نہیں یہ وقت میری زندگی میں آئے گا کہ میری زندگی کے بعد آئے گا. اللہ تو ان کو سنبھالنا, ان کو مرتے دم تک کلمے پہ رکھنا اور آخری دم تک یہ کلمے پہ ہی رہیں, اور ان سے اس بات کا عہد بھی لینا چاہیے, ان کو اس کے لیے تیار بھی کرنا چاہیے کہ فتنوں میں اپنے ایمان کی حفاظت کیسے کرنی ہے. ہمیں ان کو یہ بات سکھانی ہے کہ اسلام کے بغیر نجات نہیں ہے, اس دنیا کی زندگی میں بھی نہیں ہے, اور یہ کہ حالت ایمان میں اللہ کو جان دینی ہے اپنی, اور مرتے دم تک اپنے فرائض پہ پورا رہنا ہے چاہے دنیا کے کسی کونے میں چلے جائیں. ام کنتم شہداء اذ حضر یعقوب الموت, پھر کیا تم اس وقت موجود تھے جب یعقوب علیہ السلام اس دنیا سے رخصت ہو رہا تھا؟ اس نے مرتے وقت اپنے بیٹوں سے پوچھا, بچوں میرے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ ان سب نے جواب دیا, ہم اسی الہ کی عبادت کریں گے جسے آپ نے اور آپ کے بزرگوں ابراہیم علیہ السلام, اسماعیل, اسحاق علیہ السلام نے اللہ مانا ہے, الہ مانا ہے, اور ہم اسی کے تابع فرمان ہیں. وہ کچھ لوگ تھے جو گزر گئے, جو انہوں نے کمایا وہ ان کے لیے, جو تم کماؤ گے وہ تمہارے لیے, جو میں کماؤں گی وہ میرے لیے, جو آپ سب کمائیں گے وہ آپ سب کے لیے. وَلَا تُسْأَلُونَ عَمَّا كَانُوا يَعْمَلُونَ, تم سے یہ نہ پوچھا جائے گا کہ وہ کیا کرتے تھے, پچھلے نیک لوگ تو گزر گئے, ان کی نسل سے ہونا کسی کے کچھ کام نہیں آئے گا جب تک وہ خود کام نہ کریں. تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے بھی ہونا ہمیں کچھ کام نہ آئے گا جب تک ہم ان جیسے عمل نہ کریں, خالی فخر کرنے سے فائدہ نہیں ہونے والا, ہمیں ان کی سنت کو مضبوطی سے پکڑنا ہوگا. یہودی کہتے ہیں یہودی ہو تو راہ راست پاؤ گے, عیسائی کہتے ہیں عیسائی ہو گے تو ہدایت ملے گی, ان سے کہو نہیں بلکہ سب کو چھوڑ کر ابراہیم علیہ السلام کا طریقہ, اور ابراہیم مشرکوں میں سے نہ تھا. مسلمانوں کہو ہم ایمان لائے اللہ پر, اس کی ہدایت پر جو ہماری طرف نازل ہوئی ہے, اور ابراہیم, اسماعیل, اسحاق, یعقوب اور اولاد یعقوب کی طرف نازل ہوئی تھی, اور جو موسیٰ اور عیسیٰ اور دوسرے تمام پیغمبروں کو ان کے رب کی طرف سے دی گئی تھی, ہم ان کے درمیان کوئی تفریق نہیں کرتے, ہم اللہ کے مسلم ہیں. اس سپارے پر صرف مسلمان ایسی امت ہے جو تمام انبیاء کو مانتے ہیں اور اسی سے دین مکمل ہوتا ہے, ان کا سب سے زیادہ ذکر ہے ان آیات میں. پھر اگر وہ اسی طرح ایمان لائیں جس طرح تم ایمان لائے ہو تو ہدایت پر ہیں, اور اگر اس سے منہ پھیریں تو کھلی بات ہے کہ ہٹ دھرمی میں پڑ گئے. لہٰذا اطمینان رکھو, ان کے مقابلے میں اللہ تمہاری حمایت کے لیے کافی ہے, سب کچھ سنتا ہے اور جانتا ہے, سب کچھ سنتا ہے اور جانتا ہے. تو اللہ کی مرضی اور اس کی راہ کے مطابق چلتے رہیں اور کسی سے نہ ڈریں, اللہ کافی ہے, وہ سن بھی رہا ہے, وہ دیکھ بھی رہا ہے, اس کو پتہ ہے کون میری راہ کے لیے قربانیاں دے رہا ہے اور پریشانیاں اٹھا رہا ہے, وہ پریشان کرنے والوں سے خود ہی کافی ہو جائے گا. مخلوق سے ڈر کے کچھ بھی نہ چھوڑیں. صبغت اللہ, کہو اللہ کا رنگ اختیار کرو, اس کے رنگ سے اچھا اور کس کا رنگ ہوگا, اور ہم اسی کی بندگی کرنے والے لوگ ہیں. اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کہو اللہ کا رنگ, یعنی اللہ کا رنگ سے مراد کیا ہے؟ اللہ کے دین کا رنگ. ہمیں جائزہ لینا چاہیے میں کیسی دکھتی ہوں, اللہ کی پسندیدہ, اس کی مرضی کے مطابق, اس جیسی, اس کے احکامات کا پاس رکھنے والی, پھر میری اولادیں کیسی دکھتی ہیں,
और फिर अपने बच्चों की दीन की तालीम की भी फिक्र करनी चाहिए ताकि उन पर भी अल्लाह का रंग चढ़े। हमें भी पूछना चाहिए, मेरे मरने के बाद कैसे जियोगे? नमाज पढ़ोगे, कुरान पढ़ोगे, सच बोलोगे, सीधे रहोगे, क्या करोगे? क्योंकि मेरी वजह से कर रहे हो तो मैं तो मर जाऊंगी या जाऊंगा, ऐसे ही है ना। बाज़ोकात बच्चे वालदैन की बात मान के कर रहे होते हैं, कर लेते हैं, लेकिन आदत बनाने की हद तक तो ठीक है, लेकिन हर वक्त तो साथ नहीं रहा जा सकता। उनको खुद अपनी चॉइस से इस राह पे चलना होगा और इसको इख्तियार करना होगा। ऐ नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, इनसे कहो, क्या तुम अल्लाह के बारे में हमसे झगड़ते हो, हालांकि वो हमारा रब भी है और तुम्हारा रब भी है। हमारे आमाल हमारे लिए और तुम्हारे आमाल तुम्हारे लिए, हम अल्लाह ही के लिए अपनी बंदगी को खालिस कर चुके हैं। अम تقولون إن إبراهيم وإسماعيل وإسماعيل وإسحاق والأسباط, या फिर तुम्हारा कहना यह है कि इब्राहिम और इस्माइल और इसहाक और याकूब और औलादे याकूब सब के सब यहूदी थे या नसरानी थे। कहो, क्या तुम ज्यादा जानते हो या अल्लाह? इस शख्स से बड़ा जालिम और कौन होगा जिसके जिम्मे अल्लाह की तरफ से एक गवाही हो, वो उसे छुपाए। तुम्हारी हरकत से अल्लाह तो गाफिल नहीं है। तिल का उम्मत उनका दखलत, वो कुछ लोग थे जो गुजर गए, इनकी कमाई उनके लिए है और तुम्हारी कमाई तुम्हारे लिए है। वला तुसअलून अम्मा कानू यअमलून, और तुमसे उनके अमाल के मुतालिक कोई सवाल नहीं किया जाएगा। ये आयत दूसरी बार आ रही है इसी बारे में कि इंसान दूसरे के अमल पर भरोसा ना करे, चाहे वालदैन क्यों ना हो, कि हर एक को उसके अपने अमल ने फायदा देना है। ये ना कहकर मुतमईन रह जाएं कि हमारे माँ बाप बहुत नेक थे या हम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में से हैं, नहीं। जिस अमल पर आपकी मेहनत लगी, आप थके, वो अमल आपको फ़ायदा देगा। किसी दूसरे के अमल का सवाल आपसे नहीं किया जाएगा और कोई किसी का बोझ भी नहीं उठाएगा। क़यामत के दिन हसब नसब बरादरी कोई चीज़ फ़ायदा नहीं देगी। तो अल्लाह सुबहाना तआला से दुआ करते हैं कि अल्लाह हमें तौफीक दे, हिम्मत दे, हमें सीधी राह पर इस्तकामत दे, हमें अपने नफ्स की ख्वाहिश की पैरवी से बचाए और हमारे दिलों को अपनी मोहब्बत के लिए रागिब करे। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम व तुब अलैना इन्नका अंतत तव्वाबुर रहीम, आमीन। दूसरा सिपारा। سيقول السفهاء من الناس ما ولاهم عن قبلتهم التي كانوا عليها قل لله المشرق والمغرب يهدي من يشاء إلى صراط مستقيم وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس ويكون الرسول عليكم شهيدا وما جعلنا القبلة التي كنت عليها إلا لنعلم من يتبع الرسول من يتبع الرسول ممن ينقلب على عقبيه وإن كانت لكبيرة إلا على الذين هدى الله وما كان الله ليضيع إيمانكم إن الله بالناس لرؤوف رحيم